gender. Okay, so in your English grammar textbook, your chapter is 3 and it's nouns, gender. Okay, it's page number 15. So just open it. Okay, so shall we start? So your chapter 3 is nouns, gender. That means noun, jo hai, we have already discussed in last chapter. Okay, I hope all of you understood it clearly. So today we have to discuss gender. So gender means, I think all of you know something about gender in last class, previous classes in 4th and 5th standard. So gender means, jo aap Hindi mein padhte ho, ling, jaise puling hota hai, striling hota hai. Okay, I think all of you know about that. So in English drama, that is called gender. Okay, so what is gender? Listen to me carefully. Gender is the quality of a noun or a pronoun that classifies into it masculine, feminine, common or neuter. Okay, so gender jo hota hai, Hindi mein usko kya bolte hain, ling, jaise apne puling padhte ho, striling padhte ho, ye sab cheeze padhe hue ho, aise hi English mein hum isko gender bolte hain. So what is gender? Gender is the quality of a noun or a pronoun that classifies it into masculine, feminine, neuter or common. मतलब जो noun को classify करता है, noun को differentiate करता है, अलग करता है, ये masculine है, feminine है, neuter है या common gender. Okay? So my brother Dushyant and Mrs. Adlaka's daughter Kanupriya are friends. So sentence is given, example is given in your book. My brother Dushyant and Mrs. Adlaka's daughter Kanupriya are friends. They went to the same school. Okay. So what you have to note in this sentence? In the above sentence, the word brother tells us that the person being spoke is a man. Pata hai aapko, brother matlab bhai, bhai jo hota hai wo ek masculine person hota hai, masculine noun hota hai, matlab puling hota hai. The word daughter tells us that person being spoken of is a woman. Matlab daughter jo hai wo striling mein aata hai, feminine. Friends tell us that the person being spoken of can either be a female or a male. Matlab friends jo hota hai, it is also a noun, but it can be male or female. Jo friend hota hai wo girl bhi ho sakta hai, boys bhi ho sakta hai. Schools tell us that the noun is an inanimate thing, is neither a female or a male. Matlab school, jo school hai ek noun hai, kyunki ye school jo hai ek place hai, to noun mein bataya tha. Noun is a naming word, name of any person, anything, any place, any ideas or feelings, ye sabko hum noun bolte hain. So school jo hai ye na female hai na male hai. Okay, so thus just by looking at these words we know whether the person is female or male, it is a non-living thing or living thing, it is a class name that can refer to be both male or female person. So ye jo above sentence mein jo sentence aapko example diya hai, my brother Dushyant and Mrs. Adlaka's daughter Kanupriya are friends, ye sentence diya hai, they went to same school. Okay, to isme humne pehle dekha jo noun hai brother, ye kya hai, masculine gender hai. Second mein daughter feminine gender hai, means striling hai. Friends jo hai wo both female हो सकता है, इधर मेल हो सकता है और फीमेल हो सकता है. नाउ सॉरी स्कूल जो एक नाउन है, ये इनएनिमेट थिंग मतलब एक नॉन लिविंग थिंग है, पर ये नाउन है, ये नीदर फीमेल नॉर मेल, मतलब वो फीमेल नहीं है, मेल भी नहीं होता है. ओके, सो नाउन्स ऑफ फोर जेंडर्स, जो नाउन्स है इट क्लासीफाइज इन टू फोर जेंडर, फोर चार तरीके के जेंडर में ये क्लासीफाइड. सो व्हाट आर द फोर जेंडर्स? First one is masculine gender, second is feminine, third is common and fourth one is neuter. So we have decided classified the nouns into four types of gender: masculine, feminine, common and neuter. Okay, so first one, just look at your book. A noun that denotes a male person or an animal is said to be of the masculine gender. Matlab jo noun humko मेल पर्सन डिनोट करता है, मतलब जिसमें पढ़ने से जो जो नाम हम आइडेंटिफाई करने से हमको लगता है कि ये मेल पर्सन को डिनोट करता है, उसको हम मैस्कुलाइन जेंडर बोलते हैं. जैसे मैंने बताया बॉय है, ब्रदर है, मैन है. सो मैस्कुलाइन जो होता है, द नाम डिनोट्स अ मेल पर्सन. जो नाम हमको पता है नेमिंग पर्सन जो होता है वो नाम होता है. तो जो नाम होता है, वेट अगर ये बोल
लड़की जिसमें जो नाउन होता है उसमें पढ़ने से हमको लगता है कि फीमेल फीमेल नाउन है, फीमेल पर्सन को डिनोट करता है, उसको हम बोलेंगे ये फेमिनाइन जेंडर। ओके, नाउ नेक्स्ट वन इज कॉमन जेंडर। सो व्हाट इज कॉमन जेंडर? अ नाउन दैट डिनोट्स ईदर अ मेल और अ फीमेल इज सेड टू बी द कॉमन जेंडर। जो नाउन हम सेंटेंस में हमको पता चलेगा ये फीमेल भी हो सकता है, मेल भी हो सकता है, उसको हम बोल सकते हैं कॉमन नाउन। ओके, फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट, जैसे स्टूडेंट है क्लास में, तो स्टूडेंट में फीमेल भी आते हैं, मेल भी आते हैं, मतलब बॉयज भी आते हैं, गर्ल्स भी होते हैं। सो दैट्स व्हाई दैट इज कॉल्ड कॉमन जेंडर, कॉमन जेंडर। ओके, एंड जैसे फ्रेंड से आपके फ्रेंड जो होते हैं वो बॉयज भी फ्रेंड होते हैं, गर्ल भी फ्रेंड होते हैं, तो वो भी कॉमन होता है। पेरेंट्स जो जैसे आपके मामा, फादर, मदर, तो फादर मदर दोनों को ही आप पेरेंट बोलते हैं, तो उसमें भी फीमेल और मेल बोथ आते हैं, तो वो भी कॉमन जेंडर होता है। सो कॉमन जेंडर क्या होता है? अ नाउन दैट डिनोट्स ईदर मेल और फीमेल। जो नाउन से हमको फीमेल और मेल बोथ होने का चांस होता है उसको हम कॉमन जेंडर बोलते हैं। ओके, नाउ लास्ट वन इज न्यूट्रल जेंडर। सो व्हाट इज न्यूट्रल? अ नाउन दैट डिनोट्स अ थिंग विदाउट लाइफ, दैट इज नीदर मेल नॉ फीमेल, इज सेड टू बी न्यूट्रल जेंडर। सो न्यूट्रल जेंडर क्या है? न्यूट्रल जेंडर मतलब जो इनएनिमेट थिंग होते हैं, मीन्स नॉन लिविंग थिंग होता है। सो नॉन लिविंग थिंग अगर होगा तो उसमें से ना फीमेल पता चलेगा ना मेल हमको पता चलेगा, तो दैट इज कॉल्ड न्यूट्रल जेंडर। ओके, सो फॉर एग्जाम्पल कार, टेबल, बुक, बस, ये जो सारे चीज़ें ये नाउन्स हैं पर ये इनएनिमेट थिंग है, मीन्स नॉन लिविंग थिंग है, विदाउट लाइफ वाली चीज़ें हैं, जिसका ना मेल, ना मेल डिनोट करता है ना फीमेल डिनोट करता है, सो दैट इज नोन एज न्यूट्रल जेंडर। अंडरस्टूड? सो नाउन्स आर क्लासिफाइड इनटू फोर टाइप्स ऑफ जेंडर। फर्स्ट वन इज मैस्कुलाइन। मैस्कुलाइन मीन्स दैट डिनोट्स, द नाउन डिनोट्स मेल पर्सन, फॉर एग्जाम्पल मैन, बॉय, किंग, डिजर्व फॉर मैस्कुलाइन जेंडर मीन्स पुलिंग। सेकेंड वन इज फेमिनाइन जेंडर, द नाउन डिनोट्स फीमेल पर्सन, फॉर एग्जाम्पल क्वीन, गर्ल, दैट डिनोट्स, दैट इज कॉल्ड फेमिनाइन जेंडर। नेक्स्ट इज कॉमन जेंडर। कॉमन जेंडर क्या होता है? नाउन डिनोट्स ईदर मेल और फीमेल, बोथ मेल आ सकते हैं, फीमेल आ सकते हैं, उसको हम बोलते हैं कॉमन जेंडर, फॉर एग्जाम्पल स्टूडेंट, पेरेंट। ओके, देन लास्ट वन इज न्यूट्रल जेंडर। सो न्यूट्रल जेंडर क्या होता है? नाउन डिनोट्स द थिंग, इनएनिमेट थिंग्स मीन्स नॉन लिविंग थिंग्स, विदाउट लाइफ जो चीज़ें होती है, एंड ये कोई भी डिनोट नहीं करता है, इट इज नॉट नीदर मेल और फीमेल, ये ना मेल हो सकता है ना फीमेल हो सकता है, इट्स अ नॉन लिविंग थिंग, सो दैट इज कॉल्ड न्यूट्रल जेंडर ऑफ द नाउन। ओके, नाउ टर्न द नेक्स्ट पेज, पेज नंबर 16, फॉर्मेशन ऑफ फेमिनाइन नाउन्स। सो फेमिनाइन नाउन्स जो होता है उसको फॉर्मेट कैसे करेंगे? फेमिनाइन जेंडर कैन बी फॉर्म्ड इन डिफरेंट वेज। सपोज एक कूलिंग दिया है, मैस्कुलिन जेंडर दिया है, उसको हम फेमिनाइन जेंडर में चेंज करेंगे। कैसे करेंगे? फेमिनाइन जेंडर कैन बी फॉर्म्ड इन डिफरेंट वेज, अलग अलग तरीके से हम फॉर्म करते हैं, बाय एडिंग ई डबल एस टू द मैस्कुलिन फॉर्म। जैसे लायन दिया है, फॉर एग्जाम्पल लायन, जो लायन है वो मैस्कुलिन है, उसको जो हम जब हम फेमिनाइन में करेंगे तो ई डबल एस लायन का लायनेस हो जाएगा, टाइगर होगा तो टाइग्रेस हो जाएगा। सो कुछ जेंडर्स ऐसा आते हैं, कुछ मैस्कुलिन जेंडर्स ऐसे होता है जिसमें हम ई डबल एस ऐड करके उसको वी कैन चेंज इन टू फेमिनाइन जेंडर। ओके, नाउ नेक्स्ट इज समटाइम्स द स्पेलिंग्स ऑफ द वर्ड्स आर चेंज्ड बिफोर एडिंग द ईएस। समटाइम्स द स्पेलिंग ऑफ द वर्ड्स आर चेंज्ड बिफोर एडिंग द ई डबल एस। ओके, सो मैस्कुलिन एंड फेमिनाइन लिस्ट गिवन इन योर बुक, यू हैव टू लर्न इट प्रॉपरली, दैट व्हाट विल बी द फेमिनाइन जेंडर ऑफ द रेस्पेक्टिव मैस्कुलिन जेंडर, मतलब मैस्कुलिन जेंडर का फेमिनाइन जेंडर क्या होगा। आपके बुक्स में बहुत सारे लिस्ट दिए हैं, सो यू हैव टू लर्न इट प्रॉपरली। ओके, नाउ एक्सरसाइज ए, ऑलरेडी आई हैव डन हियर। चेंज द फॉलोइंग फॉर्म मैस्कुलिन जेंडर टू फेमिनाइन जेंडर, दैट मीन्स मैस्कुलिन जेंडर इज गिवन इन द क्वेश्चन, यू हैव टू चेंज इन टू फेमिनाइन जेंडर। ओके, सो फर्स्ट वन इज टाइगर, सो दैट इज मैस्कुलिन जेंडर एंड दैट इज फेमिनाइन जेंडर। ओके, सो दिस आर द क्वेश्चन एंड दिस इज
डॉटर हो जाएगा, ब्रदर होगा, सिस्टर हो जाएगा। इसमें हम कुछ ऐड नहीं कर रहे, जैसे इसमें हम ई एस डबल एस ऐड किए, उसमें कुछ ऐड नहीं करें। इट व्हेन इट चेंज इट विल टोटली डिफरेंट, जब हम चेंज करेंगे डिफरेंट हो जाएगा। जैसे फादर मदर हस मै स्ट्रैक इन ब्रदर सिस्टर कॉक हैं, देयर आर सो मेनी वर्ड्स आर गिवन इन योर बुक, तो ये भी आपको लर्न करना है ऑन पेज नंबर 16। ओके, सो कुछ वर्ड्स ऐसे होता है जो कम्प्लीटली चेंज होता है जब व्हेन यू चेंज इट फ्रॉम मैस्कुलाइन टू फेमिनाइन। ओके, नाउ पेज नंबर 17, बाय एडिंग अनदर वर्ड टू द फेमिनाइन नाउन टू मेक अ कंपाउंड वर्ड। ओके, सो फॉर एग्जाम्पल ग्रैंड, इन योर बुक पेज नंबर 16 इट्स गिवन ग्रैंड प्लस फादर, ग्रैंड प्लस फादर इक्वल टू ग्रैंड फादर, मीन्स ग्रैंड और फादर जब ज्वाइन हो गया इट विल बिकम अ कंपाउंड नाउन, कंपाउंड वर्ड, ग्रैंड प्लस मदर ग्रैंड मदर। ओके, सो ग्रैंड और फादर जो है, ग्रैंड फादर इट्स अ मैस्कुलाइन जेंडर, देन ग्रैंड प्लस मदर ग्रैंड मदर इट इज अ फेमिनाइन जेंडर। सो यहाँ पे क्या दिया है, बाय एडिंग अनदर वर्ड टू द फेमिनाइन वर्ड टू मेक अ कंपाउंड वर्ड। ओके, मैस्कुलाइन और फेमिनाइन इसमें भी इसका बहुत सारे लिस्ट दिया है, फॉर एग्जाम्पल वॉशरमैन वॉशरवुमैन, स्टेप सन स्टेप डॉटर, ही गोट शी गोट, तो ये भी सारे आपको लर्न करनी है फ्रॉम द बुक। ओके, सो इसमें आपको क्या समझे, जब टू वर्ड्स ज्वाइन होते हैं इट विल बिकम अ कंपाउंड नाउन, कंपाउंड वर्ड। ओके, नाउ एक्सरसाइज सी इज गिवन, आई विल सेंड ऑल द एक्सरसाइजेस इन योर होमवर्क। ओके, सो हियर आर सम वर्ड्स दैट आर एंटायरली डिफरेंट फ्रॉम द फेमिनाइन जेंडर। फॉर एग्जाम्पल इन मैस्कुलाइन हीरो हीरोइन, विडो विडो, लैड लैश, मास्टर मिस्ट्रेस, मिस्टर मिसेस, ब्राइड ग्रूम ब्राइड। तो कुछ मैस्कुलाइन वर्ड होता है जब जो फेमिनाइन में चेंज होता है इट चेंज टोटली डिफरेंट। ओके, नाउ टर्न द पेज, पेज नंबर 18, एक्सरसाइज डी, रीराइट द फॉलोइंग सेंटेंस यूजिंग द राइट वर्ड, इन ब्रैकेट टू वर्ड्स आर गिवन। ओके, यू हैव टू फाइंड आउट द राइट वर्ड विच विल बी सुइटेबल फॉर द सेंटेंस। ओके, लिसन, आई सेंड इट ऑल्सो, फर्स्ट जस्ट डिस्कस इट। हर इन ब्रैकेट इज गिवन ग्रैंडफादर ग्रैंडमदर टू काउंट ही सॉल्स फ्रॉम द कवर्ड। सो ग्रैंडफादर दिया है, ग्रैंडमदर दिया है, व्हाट विल बी द राइट ऑप्शन, क्वेश्चन इज गिवन, हर ग्रैंडफादर और ग्रैंडमदर टुक आउट ही सॉल फ्रॉम द कवर्ड। सो यहाँ पे ग्रैंडमदर होगा कि ग्रैंडफादर होगा, टेल मी। ओके, ग्रैंडफादर विल कम, व्हाई ग्रैंडफादर विल कम, बिकॉज हर ग्रैंडफादर टुक आउट ही सॉल, जब ही दिया है, ही मीन्स मेल पर्सन, सो मेल पर्सन मीन्स इन ब्रैकेट हु इज मेल हियर, ग्रैंडफादर। ओके, नाउ क्वेश्चन नंबर 2, इन ब्रैकेट इज गिवन फादर मदर लॉस्ट हिज बैग इन द ट्रेन, so he is, that means father, so father lost his bag in the train. Number 3, the in bracket is given man, woman felt the loss of her dear husband, so her that means woman, so the woman felt the loss of her dear husband. Now number 4, the girl in bracket girl boy saved her brother from the falling down, so the girl saved her brother from falling down. Now question number 5, his in bracket is given daughter-in-law son-in-law was wearing a beautiful saree, so saree kaun pehnegi, daughter-in-law pehnegi, so that's why his daughter-in-law was wearing a beautiful saree. Okay, now next is common and neuter gender, we have already discussed about common and neuter gender. Common gender refers to either male or female, jo common noun aur common gender hota hai wo female bhi ho sakta hai male bhi ho sakta hai, jaise स्टूडेंट्स टीचर्स साइंटिस्ट पेरेंट्स, यहाँ पे मेल भी हो सकता है फीमेल भी हो सकता है ना, सो दीज आर सम एग्जाम्पल्स आर गिवन, जस्ट यू हैव टू लर्न इट। देन न्यूटर जेंडर क्या होता है, न्यूटर जेंडर रेफर्स टू नॉन लिविंग थिंग्स, दैट मीन्स नीदर फीमेल नीदर मेल, वो मेल भी हो सकता नहीं होता नहीं है ना ही फीमेल होता है, न्यूटर जेंडर रेफर्स टू नॉन लिविंग थिंग्स दैट आर नीदर मेल नॉ फीमेल, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने बताया था टेबल कार बस, ये नॉन लिविंग थिंग्स होती है बट दे आर नाउन, बट वी कैन फाइंड आउट इज इट मेल और फीमेल।